हेलो, आप सबका स्वागत है। यदि आप किसी भी टाइप की इंश्योरेंस करना चाहते हैं, जैसे कि मोटर, लाइफ, हेल्थ, नॉन लाइफ, नॉन मोटर, नॉन हेल्थ, जैसे कि फायर, बर्गलरी, अर्थक्वेक, फाइडेलिटी, गारंटी इंश्योरेंस, मोटर इंश्योरेंस, प्राइवेट व्हीकल, कमर्शियल व्हीकल, टर्म प्लान, एंडोमेंट, किसी भी इंश्योरेंस कंपनी का, तो आप हमें संपर्क करें। इन केस आप उसमें पे आउट एंड कमीशन चाहते हैं तो वो भी अवेलेबल है, यानी कि आप ज्वाइन कर सकते हैं एज अ ब्रोकर, एज अ एजेंट, जैसे वेब इंटीग्रेटर एंड वेब एग्रीगेटर्स होते हैं वैसे ही। यदि आप किसी भी टाइप का हेलो, थ्रू इंस्पिरेशन ज्वाइंट आप हमें हायर कर सकते हैं एंकरिंग के लिए, होस्टिंग के लिए, एमसी के लिए, कंटेंट राइटिंग, ब्लॉगिंग, सोशल मीडिया मार्केटिंग, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन और ऐसे जितने भी टूल्स होते हैं विच कैन हेल्प यू एनहांस योर ब्रांड, आप हमें संपर्क कर सकते हैं। यदि आप एनिमल लवर हैं और आप एनिमल्स के लिए कुछ करना चाहते हैं, जैसे आप अडॉप्ट करना चाहते हैं, फॉस्टर करना चाहते हैं, आप स्पॉन्सर करना चाहते हैं, डोनेट करना चाहते हैं, आप उनको फीड करना चाहते हैं, खाना खिलाना चाहते हैं, या आप उनकी मेडिसिन का ध्यान रखना चाहते हैं, जैसे कि आप ओरल मेडिकेशन ले सकते हैं या फिजिकली कोई आप दवाई उसको लगा सकते हैं, कोई इंजर्ड एनिमल है, जैसे कि स्ट्रे या स्ट्रीट डॉग हो गया, कैट हो गया, काव हो गया, बर्ड्स हो गए, मंकीज हो गए, जो भी जिस भी प्रकार के एनिमल से आप आपका एक बॉन्डिंग है, एक ट्रस्ट है, वो आप पे ट्रस्ट करते हैं, आप उन पे ट्रस्ट करते हैं, एक फ्रेंडशिप है, तब हमें संपर्क कर सकते हैं। हम आपको इसमें गाइड करेंगे कि आप फर्दर क्या कर सकते हैं। कोई चीज़ आप करना चाहते हैं लेकिन आपको हिंड्रेंस हो रही है तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। आजकल कॉलोनी एनिमल केयर टेकर एंड फीडर कार्ड्स बनते हैं, जैसे एनजीओ के थ्रू बनते हैं या एनिमल वेलफेयर बोर्ड ऑफ इंडिया के थ्रू बनते हैं, या पीपल फॉर एनिमल्स, पावर इंडिया, पीटा, इन सब के बनते हैं, तो आप वो भी बना सकते हैं। हाय, आज मैं एक कोट बोलूंगी। वो कोट है लॉर्ड बुद्धा जी का, जिन्होंने बुद्धिज्म को फाउंड किया था। ही इज द फाउंडर ऑफ बुद्धिज्म। ऑल दैट वी आर इज द रिजल्ट ऑफ व्हाट वी हैव थॉट। द माइंड इज एवरीथिंग, व्हाट वी थिंक वी बिकम। इसका मतलब ये है, यदि आप सोचते हैं कि मुझे लाइफ में ऐसा कुछ करना है, जैसे कि मान लीजिए आप डॉक्टर बनना चाहते हैं, या आप एक्टर बनना चाहते हैं, सिंगर बनना चाहते हैं, डांसर बनना चाहते हैं, तो आपने सोचा। अब सोचने से वो चीज़ पूरी नहीं होगी, आपको उसके प्रति काम भी करना रहेगा। और सीधी सी बात है, यदि आप वो एक चीज़ अचीव कर लेते हैं, आप सोचते हैं, मेहनत करते हैं, तो आप वो बनते हैं। इसको हम थोड़ा दूसरे एग्जाम्पल के लेते हैं। लोग कई बार कहते हैं कि नहीं, मेरे साथ ऐसा हो गया, मेरे साथ ऐसा हो गया और मैं इस वजह से ये चीज़ नहीं कर पा रहा हूँ। कितने लोग होते हैं जो स्पेशली एबल्ड होते हैं, फिजिकली चैलेंज्ड होते हैं, उसके बावजूद वो अपने सपने पूरे कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने सोचा। सोचा तो आप अचीव कर सकते हैं। जिसे कहते हैं ना कि सपना वो है जो आपको सोने ना दे, वो नहीं कि जो आप सोते हुए देखते हैं, उनको हम सपने नहीं कहते हैं। सपनों को आप साकार करते हैं, पूरा करते हैं।